Hello everyone, so here we are today with some commonly asked questions and answers related to studying in Italy. We get a lot of comments on our YouTube videos related to scholarships, visas and all other processes. So today I'll be covering all the topics one by one, so stay tuned till the end. So our first query is, please tell me about those universities who do not ask for IELTS and medium of instruction certificate is enough for them. So the universities like Pisa, Pavia, Tor Vergata and La Aquila do not require IELTS for bachelor's. And master's ke liye universities like Cassino, Pisa, Pavia, Siena, in sari universities mein IELTS mandatory nahi hota hai. Aap wahan par MOI ke help se bhi admission le sakte hain. So our next query is, when we have to give TOLC exam? Before applying to the university or we can give the exam after applying to the university. So obviously आपको apply करने से पहले ही exam देना होगा because apply करते वक्त आपको इसके results वहाँ show करने होंगे. So you need to appear for the exam before applying to the university. So this question is also related to TOLC exam. Is there any age limit for giving TOLC exam? I have done BSc and MBA but now want to shift my career again in science. आप minimum 16 years के बाद ही अपनी preparation start कर सकते हैं. There is no maximum limit to appear for it. Usually students 12 के बाद ही अपनी preparation start कर सकते हैं and you can even appear for TOLC after masters. If you don't have funds to show, so मैं eligible हूँ masters के लिए? So it's a clear no. आपको visa process के लिए अपने funds show करने ही होते हैं. It is mandatory to show funds whether you are applying for bachelor's or master's. Do we need to have an acceptance letter before applying to a scholarship? Yes, obviously you need to show your acceptance letter before applying for a scholarship. Regional scholarship authorities ko ye confirmation chahiye hota hai that you are already getting an admission, jiske baad hi wo aapki scholarship ki application accept karenge. Hello, I am in class 12 and I want to study in Italy for bachelor's. Can I apply this year? So yes, अगर आप 12th में एंड bachelor's के लिए apply करना चाहते हैं इस साल तो आप apply कर सकते हैं with the help of bona fide certificate. इस certificate से ये prove होता है कि आप इस year इस college या school से अपनी studies complete करने वाले हैं on a particular date. If I am a bachelor's student, after 1 year of being in a university, can I bring my mother, housewife, father or other family members to Italy? So yes, अगर आप एक स्टूडेंट हैं इटली में और अपनी फैमिली को वहाँ लाना चाहते हैं तो आप ला सकते हैं बेस्ड ऑन अ डिपेंडेंट वीज़ा एंड आपकी फैमिली वहाँ तब तक स्टे कर सकती है जब तक आपका स्टूडेंट वीज़ा वहाँ वैलिड है. When can we go if we get admission? Admission process complete होने के बाद ही आपको फ्लाइट्स बुक करके वीज़ा के लिए अप्लाई करना होता है एंड जैसे ही आपका वीज़ा लग जाता है यू कैन कैच योर फ्लाइट एंड लीव टू इटली. एज लिमिट फॉर मास्टर्स? सो एज सच देयर इज़ नो लिमिट फॉर मास्टर्स बट 8 years ऑफ गैप इज एक्सेप्टेबल. अगर आपने अपना बैचलर्स कम्प्लीट कर लिया देन मेक श्योर आप 8 years कम्प्लीट होने के पहले ही मास्टर्स के लिए अप्लाई कर लें. वॉट अबाउट कैन वी मैनेज दीज एक्सपेंसिज विद स्कॉलरशिप अमाउंट? येस, नीट बेस्ड स्कॉलरशिप में आपको ट्यूशन फी वेवर के साथ अकोमोडेशन फैसिलिटी, कैंटीन फैसिलिटी और कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट भी मिलता है जिससे आप अपने लिविंग एक्सपेंसिस ईजिली मैनेज कर सकते हैं. मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, कैन आई कन्वर्ट माई स्टडी वीजा टू अ वर्क परमिट बेस्ड ऑन डिलीवरी जॉब? येस, अगर आप डिलीवरी जॉब भी करते हैं तो भी आप अपने स्टडी वीज़ा को वर्क वीज़ा में कन्वर्ट कर सकते हैं इफ़ यू हैव एम्प्लॉयमेंट लेटर. फॉर दिस यू नीड टू टेक हेल्प फ्रॉम योर एम्प्लॉयर. आई हैव 2 बैकलॉग्स इन डिग्री, एम आई एलिजिबल टू अप्लाई फॉर 2024 इनटेक? सो द आंसर इज, अगर आपके बैकलॉग्स हैं सो येस द बैकलॉग्स आर एक्सेप्टेबल बट यू नीड टू शो योर क्लियरिंग मार्कशीट. क्लियरिंग मार्कशीट के बिना आप किसी भी यूनिवर्सिटी में किसी भी इनटेक में अप्लाई नहीं कर सकते. व्हाट जस्टिफिकेशन शुड आई गिव फॉर नेगेटिव आउटकम्स ऑफ वीज़ा इंटरव्यू? वेल, इट डिपेंड्स आपका किस रीज़न से रिफ्यूजल आया था. आपको उन्हीं पॉइंट्स को हाईलाइट करके उन पर फोकस करके उनको करेक्ट करना होता है. कैन आई अप्लाई फॉर इटालियन वीज़ा विद प्रोविजनल सर्टिफिकेट? तो आप यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करने के लिए प्रोविजनल सर्टिफिकेट यूज़ कर सकते हैं बट फॉर वीज़ा प्रोसेस यू नीड टू शो योर ओरिजिनल सर्टिफिकेट. वेयर टू स्टडी IMET फ्रॉम? सेकेंडली, इज इट हार्ड टू पास? सो IMET इज़ अ बिट हार्ड टू पास बट अगर आप नीट जैसे एग्जाम्स क्लियर कर सकते हैं सो यू कैन ऑल्सो क्रैक IMET एग्जाम्स टू. प्रिपरेशन के लिए आप इटालियन मिनिस्ट्री की ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर सकते हैं, वहाँ पर उन्होंने IMET का सिलेबस शेयर किया हुआ होता है या फिर आप नीट के सिलेबस से भी पढ़ाई कर सकते हैं. कैन आई अप्लाई फॉर मास्टर्स इन इटली फॉर 2024 इनटेक विद माई 7th सेमेस्टर रिजल्ट? सो अगेन, आप यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ बोना फाइड सर्टिफिकेट बट वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट होने से पहले यू शुड हैव योर सर्टिफिकेट्स इन हैंड. आई हैव कम्प्लीटेड माई 10+3 years ऑफ डिप्लोमा इन इंडिया, कैन आई गो टू इटली फॉर बैचलर्स? इज डिप्लोमा एक्सेप्टेबल? येस, डिप्लोमा इज एक्सेप्टेबल इन इटली. सो अगर आपने 10+2 years ऑफ डिप्लोमा भी किया हुआ है तो भी आप इटली में बैचलर्स के लिए जा सकते हैं.
Tell me the university without TOEIC exam. So there are some universities like Messina, Marche, Pisa and Perugia that do not even ask for TOEIC results for the admission process. So this was all for this video. I hope this information was helpful for you. Let us know in the comments if you have any other doubts besides these. Thanks for watching.